हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रैम रिपेयर करना। तो मेरे पास एक ये है ख़राब रैम, और ये है हमारे पास एक 2 GB DDR2 रैम। ये आपको बहुत महंगी मिलेगी बाज़ार में, कुछ इस तरीके से। ये देख सकते हैं आप, एकदम नई रैम है। तो इस रैम को आज हम दिखाएंगे रिपेयर करना। तो दोस्तों, ये हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो ये एक इरेज़र है हमारे हाथ में। इस इरेज़र से आपको इसकी गोल्डन रंग की प्लेट को घिसना है, कुछ इस तरीके से ढंग से घिसते रहना है। घिसते रहना है आपको। तो वीडियो को एंड तक देखिए, तभी आपको समझ आएगा कि कैसे सही करते हैं। ऐसे करते रहना है। तो आप देख सकते हैं ये यहाँ से वो छूट जा रही है, इसकी वो कार्बन छूट जा रहा है। तो इधर फिर इसके दूसरी साइड से करना है हमें, कुछ इस तरीके से। देख सकते हैं आप, ये एकदम साफ हो गया है इधर की साइड का। अब ये इधर की साइड से करना है। ये देखिए एकदम साफ हो गया है। और आपको थोड़ा इधर भी मार देना है। और अगर तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। ये रैम हो गया सही। अगर इससे सही ये ट्रिक काम नहीं करे तो इस पर हल्का हल्का इसकी रुई से पेट्रोल लगा के रबड़ से घिसिए, उससे हो जाएगी। तो दोस्तों, लाइक एंड सब्सक्राइब दिस वीडियो।